आज मिली थी छुट्टी तो मैं और मेरा दोस्त निकल गए कर्नाटक के मशहूर प्लेस अगुम्बे हिल की तरफ। स्टार्ट करते हैं शिमोगा से। सफ़र थोड़ा सा लंबा होगा। आज का जो ये सफ़र होगा ये पूरा पहाड़ के ऊपर से होगा, कंप्लीट रोड पहाड़ से। लंबा रास्ता, ठंडी हवा और ये पहाड़ का रोड दिल को छू जाता है गाइस। ऐसी व्यूज देख सकते हो, चारों तरफ ग्रीन। थोड़ा थोड़ा धूप निकला है क्योंकि ये सुबह का टाइम है। तो अभी जो रोड है पूरा पहाड़ के ऊपर से जा रहे हैं हम, देख सकते हो पूरा बादल है। रोड में ज़्यादा भीड़ नहीं है क्योंकि मॉर्निंग में निकल गए हम।